हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम जस्ट में। आज मैं आपको बताने वाला हूं सीबीएसई का जो एग्ज़ाम हुआ था जूनियर असिस्टेंट के बारे में। उसके अंदर फॉर्म कितने फिल हुए थे, कैंडिडेट कितने एग्ज़ाम में अपीयर्ड हुए थे, कौन सी शिफ्ट हार्ड थी या इजी थी, नॉर्मलाइजेशन आपको कितना मिल सकता है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है और आपका जो टाइपिंग के लिए है वो सेफ स्कोर क्या रह सकता है। एक वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। ऑल ओवर इंडिया की ये वैकेंसी थी, इसलिए इसके अंदर जो फॉर्म फिल हुए थे वो बहुत ज़्यादा हुए थे और जो कंपटीशन है पर सीट के हिसाब से वो बहुत ज़्यादा है। लगभग 2000 या 1500 के जो अप्रोक्स है एक कैंडिडेट एक सीट पर, इतने कैंडिडेट जो हैं फाइट कर रहे हैं। एग्ज़ाम का जो लेवल था वो किसी भी शिफ्ट में हार्ड नहीं था, इजी टू मॉडरेट या फिर मॉडरेट ही एग्ज़ाम लेवल था। तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप ना करके देखें, कंप्लीट वीडियो देखें तो आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर क्या और किस तरीके से कट ऑफ रहने वाली है। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो एग्ज़ाम जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करने से आपका फ़ायदा ये होगा कि जब भी मैं फ्यूचर में कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं सीबीएसई के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। और जब हम बात करने वाले हैं मेनली जूनियर असिस्टेंट का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसके बारे में आपसे बात करने वाले हैं कि कितने कैंडिडेट अपीयर हुए थे। तो जैसा कि आपको पता है कि जूनियर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम हुआ था वो 2 दिन आपका एग्ज़ाम कैरी किया गया था, जो कि है 29 और 30 को आपका एग्ज़ाम हुआ था। इसके अंदर अगर हम देख सकते हैं, आप देख सकते हैं तो कैंडिडेट जो अपीयर हुए थे वो एक शिफ्ट के अंदर, यानी कि 1 शिफ्ट हम मान लेते हैं, इसमें 1 शिफ्ट के अंदर आपके जो कैंडिडेट अपीयर हुए थे वो लगभग 1100 कैंडिडेट का जो था उसके अंदर सीटिंग अरेंजमेंट था। 1100 कैंडिडेट का सीटिंग अरेंजमेंट उसके अंदर था, लेकिन इसके अंदर से सिर्फ 70% या मैक्सिमम मान के चल रहे हैं 70% कैंडिडेट ही जो हैं हमारे वहाँ पर एग्ज़ाम देने के लिए पहुँचे थे। तो 1100 का अगर हम 70% निकालते हैं तो हमारे पास सीधा कैंडिडेट आ जाएंगे 770 कैंडिडेट हमारे एक शिफ्ट में जो है वो बैठे हैं पेपर देने के लिए। तो 2 दिनों में जो है आपका पेपर कंडक्ट हुआ था और 3 शिफ्ट थी, यानी कि फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट। यानी कि अगर देखा जाए तो 2 दिनों के अंदर हम मान सकते हैं कि 6 शिफ्ट में आपका जो है एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। और जैसा कि हमें पता है कि एक शिफ्ट के अंदर जो कैंडिडेट एग्ज़ाम देने के लिए पहुंचे थे वो थे 777। और अगर हम अब मान लें कि इन्होंने 100 सेंटर ऑर्गेनाइज किए हैं, 100 सेंटर, या फिर आप मान सकते हैं कि 150 सेंटर सीबीएसई ने ऑल ओवर इंडिया अप्लाई किए हैं कि 150 सेंटरों पे ये एग्ज़ाम होगा। तो आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 100 सेंटर एक दिन, यानी कि 200 सेंटर जो हैं आपके एक दिन में 100 सेंटर पे हुआ पेपर, 100 सेंटर, और जो दूसरे दिन है वो भी 100 सेंटर पे एग्ज़ाम होगा। तो यानी कि हमारे पास आ गए 200 सेंटर 2 दिन में, हमारे पास जो आ गए 200 सेंटर जो है हमारे पास आ गए। तो 200 सेंटर और एक शिफ्ट में हमारे पास कितने कैंडिडेट थे? 777 कैंडिडेट हमारे पास जो आए हैं।
इससे हमें पता चल जाएगा कि अब इसमें हम निकाल लेंगे पहले कि एक दिन के अंदर कितने कैंडिडेट जो हैं वो एग्ज़ाम देने के लिए गए हैं। तो एक दिन में अगर हम निकालेंगे एक डे में, तो 777 को 3 शिफ्ट थी तो 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि हम देख सकते हैं एक दिन में 2000 के लगभग जो है बच्चे हमारे एग्ज़ाम देने के लिए गए थे। वहीं हम अब बात करते हैं कि दोनों दिन के अंदर कितने अपीयर हुए। तो इसको 2 सेंटर थे, एक शिफ्ट में एक दिन का एक सेंटर का ही आ गया, तो इसको 200 से मल्टीप्लाई कर देंगे हम। 200 से मल्टीप्लाई करने के बाद ये आ जाएगा तो ये जो हमारे कैंडिडेट हैं ये इसके अंदर कैंडिडेट जो हैं आ जाते हैं। कैंडिडेट, इतने कैंडिडेट हमारे जो हैं फॉर्म फिल करने के बाद एग्ज़ाम देने के लिए गए थे। ऑल इंडिया एग्ज़ाम होने की वजह से जो इसके अंदर फॉर्म फिल हुए थे वो बहुत ही ज़्यादा हो गए थे, और जो कैंडिडेट अपीयर हुए हैं वो भी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट अपीयर्ड हुए हैं, आपने जैसा कि वीडियो में देखा। और जूनियर असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम है वो 29 और 30 2 शिफ्टों में 2 दिन 3 शिफ्टों में आपका कंडक्ट कराया गया था। और आप देख सकते हैं कि किसी भी शिफ्ट का जो है एग्ज़ाम वो हार्ड नहीं था, इजी था या मॉडरेट था। मॉडरेट के अंदर आपके 5 से 7 नंबर ही नॉर्मलाइजेशन में इंक्रीज हो सकते हैं, ज़्यादा नहीं हो सकते, क्योंकि सीबीएसई ने जो पेपर बनाया था वो किसी भी शिफ्ट के लिए ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं था। मैथ के, रीजनिंग के क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन थे, और इसके अंदर जो आपको नॉर्मलाइजेशन मिलने वाला है वो 5 से 7 नंबर के आसपास ही मिल पाएगा। जो सर्वे है वो नहीं हो पाया है, इसलिए जो आप सबने दिए हैं उसमें रिप्लाई उसी के आधार पर जो कट ऑफ मैंने बनाई है। ये आप देख सकते हैं कि इस तरीके का पेपर आया था आपका। उसके अंदर 5 सब्जेक्ट है। जनरल नॉलेज 30 नंबर की थी, रीजनिंग और मैथ जो था 25 नंबर का, इंग्लिश और हिंदी 25 नंबर की, कंप्यूटर जो है वो 10 नंबर का, और जो अवेयरनेस थी स्कूली वो 10 नंबर की। देखा ये जा रहा है कि जो जनरल स्कूलों की जो अवेयरनेस थी स्कूल वाली, उसके अंदर सभी के ज़्यादा क्वेश्चन ठीक नहीं हो पाए, क्योंकि एक न्यू सब्जेक्ट था। इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो जो ज़्यादातर जो कैंडिडेट हैं उनके जो क्वेश्चन ठीक हो पाए हैं वो 60 क्वेश्चन से 70 क्वेश्चन के बीच में क्वेश्चन ज़्यादातर कैंडिडेटों के ठीक आए हैं। तो उसके आधार पे मैं पहले आपको कट ऑफ क्वेश्चंस बताऊंगा, उसके बाद जो कट ऑफ मार्क्स हैं वो बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखें, और जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। चलिए शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कट ऑफ। इसके अंदर यूआर के लिए 68 to 74 क्वेश्चन आपके राइट होने चाहिए। ओबीसी के लिए 64 to 69 क्वेश्चन आपके ठीक होने चाहिए, और एससी के लिए जो है 59 से 63 क्वेश्चन के बीच में अगर आपके ठीक बन रहे हैं तो आप टाइपिंग में लग जाइए। ईडब्ल्यूएस के लिए 67 to 73 क्वेश्चन आपके ठीक होने चाहिए, क्योंकि इनके लिए जो पोस्ट थी वो बहुत कम थी। अब मैं आपको नंबर बता देता हूँ कितने नंबर आपको चाहिए। यूआर के लिए 136 से 148 के बीच में अगर आपके बन रहे हैं तो आप सेफ हैं। ओबीसी के अंदर 128 से 138 के अंदर आपके अगर नंबर बन रहे हैं आप सेफ हैं। एससी के अंदर अगर आपके 118 से 126 नंबर आ रहे हैं तो आप सेफ हैं। और ईडब्ल्यूएस के लिए अगर आपके नंबर 134 से 146 के बीच में बन रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं। अभी इसके अंदर आपका नॉर्मलाइजेशन भी होना है। हो सकता है कि नॉर्मलाइजेशन के बाद भी ये कट ऑफ रहे, या फिर बढ़ जाए इससे, या फिर घट जाए। तो ये देखना होगा नॉर्मलाइजेशन के बाद जब आपको रिजल्ट आ जाएगा। ये जो कट ऑफ है ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। जरूरी नहीं है कि ये कट ऑफ ठीक ही हो, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली ये माना जाता है कि ये ठीक होगी, क्योंकि मैंने ये अपनी तरफ से नहीं बनाई है। ये अभी स्टूडेंट की तरफ से जो सर्वे मैंने कंडक्ट कराया था उसके बाद ये कट ऑफ मैंने तैयार की है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।